One, two, three, let's go. ASMR तो mandatory है कुकबंग में. दीदी का आर्ट देखो. आर्ट है आर्ट. अब तो खाना ही खाना है. I love slurpee slurpee. Oh my god. Heavenly delicious. Happy journey definitely बोल देना. Guess करो तब तक कि मैं कहाँ जा रही हूँ. Hello food fam and welcome to my world of sinful eating. So finally I am back with the kebab video because I am traveling after 2 days to my dream place, my first dream place. However, वो अभी down the line थोड़ा change हो गया है, but yeah, I am finally traveling for my first international trip. And yes, Sinful Foodie आप लोगों को काफी अच्छी international cuisines खिलाने वाली है upcoming food series में. So guess करो तब तक कि मैं कहाँ जा रही हूँ. With that said, let's focus on today's video. आज की इस video में मैं करने वाली हूँ cookbang in my new kitchen. I'm gonna make some delicious chicken stew with some rice and noodles, chicken, maybe some veggies or some prawn. और ये मैं video इसलिए बना रही हूँ because you guys have been missing this content first. And secondly, मैं last कुछ दिनों से बिल्कुल भी खाना नहीं खा रही हूँ because I want to look थोड़ा सा एकदम थोड़ा सा पतलू into that international trip. इसलिए I was just eating salad. वैसे भी you know you have to get into that rhythm of eating. So आज मैं खा लेती हूँ, कल भी खा लूँगी. Video को start करने से पहले make sure to hit like, share, comment and subscribe and let's get into the video. ऐसे मार तो mandatory है कुकबंग में. Deep roast. आज मैं फर्स्ट टाइम ऐसे पैकेज्ड मीट खाऊंगी. लाइक ऑब्वियसली इट्स रॉ मीट बट पैकेज में आई थिंक इसका टेस्ट कैसे होगा. आई एम एक्साइटेड टू ट्राई इट. मैंने हरिंगटा का मीट लिया हुआ है, बोनलेस चिकन. इसका प्राइस है आपका 140 रुपीज, 500 ग्राम है शायद. एंड ये आपका है मिटिगो का 295 रुपीज, 450 ग्राम. बट ये 295 है. बट ये अगेन दिस इज बेसिकली थाई पीस का बोनलेस चिकन है. ये नॉर्मल है. ट्राई दिस ओनली कि थाई पीस आर वेरी सॉफ्ट एंड जूसी मीट. सो मैं ये वाला पैकेट लूंगी और इसके साथ मैं हरिंगटा का आई ट्राई विंग्स. पूरा ही ले लेती हूँ. ये कितना मेस क्रिएट कर दिया मैंने. बट माय कुकबंग वीडियोस आर ऑल अबाउट एस्थेटिक एंड यू नो डिलीशियस लुकिंग फूड. सो आई रियली नीड अ सॉल्यूशन फॉर दिस. वेल नॉट टू वरी बिकॉज आई हैव क्लीन शक्ति To help me out of this, I'm making this video possible. Especially अपने किचन के लिए I use this effective citrus fragrance surface cleaner, which is suitable for cleaning all kinds of surfaces, जैसे कि ceramic, mosaic, marble, granite, metal, etc. The surface cleaner by Clean Shakti is a great solution to get rid of grease, bacteria and stains. इसको use करना काफी easy है. जो भी hard stains है floor पे, it can be removed directly by pouring it on the surface. You know the best part is with just one wipe, it leaves a very soothing and fresh fragrance, just like a succulent citrusy kind of smell. And surface काफी जल्दी dry हो जाता है without leaving any streaks or stain. You know, I personally feel that we all should be very mindful while choosing the hygiene products, especially not compromise with the quality for our closed ones. With that said, surface cleaner by Clean Shakti has a pH level of 8.5 to 9. This is a great daily maintenance cleaner for any water resistant surfaces, जैसे कि table tops, sealed wooden floors, ग्लास फ्लोर सर्फेसेस एक्सेट्रा. वेल मेरी तरफ से तो रिकमेंडेशन हाई है. मैंने इस प्रोडक्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी है आपके लिए, डू चेक इट आउट. और हाँ, वाई ओनली सर्फेस क्लीनर, दे ऑल्सो हैव पावरफुल डिसइंफेक्टेंट टॉयलेट क्लीनर विद रोज फ्रेग्रेंस दैट किल्स 99% ऑफ डिजीज कॉजिंग जर्म्स टू कीप यू हेल्दी एंड सेफ. उसके अलावा यू कैन ऑल्सो चेक आउट क्लीन शक्ति एडवांस ग्लास क्लीनर विच गिव्स यू स्पार्कलिंग क्लियर एंड स्पॉटलेस ग्लास सर्फेस विद द फ्रेशनेस ऑफ लैवेंडर. सो वो भी चेकआउट कर ले. वेल बैक टू द ASMR एंड कुकिंग. इतना साफ सुंदर और महकदार किचन देख के मम्मी खुश हो जाएगी, बट फिर कुकिंग के बाद गंदा हो जाएगा. बट नो वरी, क्लीन शक्ति है. आलू छीलने के बाद पानी में तुरंत रख दो, नहीं तो आलू काला हो जाएगा. देखो मैंने आर्ट, सिंफुल फूडी दीदी का आर्ट देखो. अब ऐसे देख के बताओ कौन सा पंछी की तरह लग रहा है. मिट्टू भैया, एनी गेसेस? मेरे को पता है, बता दूं? बता दे. आप तो गेस करके बताओ कैसा लग रहा है. ओ से होता है उस पंछी का नाम,
ऑस्ट्रिच नहीं, गेस करो ये कौन सा पंछी लग रहा है। A few moments later. इसीलिए मैं कहती हूँ सिंपल फूडी का कुकिंग इजी नहीं है, आर्ट है आर्ट। डॉक्टरी दाम का रेसिपी इज वेरी सिंपल, एक साथ आपको सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के फिर उसको कुक होने देना। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ले रहे हैं चॉप्ड गार्लिक, सो हम लेंगे गोचूजांग, 3 टेबलस्पून गोचूजांग डाला। अब इसमें मैं डालूंगी 3 टेबलस्पून गोचूगारू, विच इज कोरियन रेड चिली पाउडर टू मेक इट स्पाइसी। हम डालेंगे 2 टेबलस्पून विनेगर, 2 टेबलस्पून सोया सॉस, डालेंगे थोड़ी चीनी, ये हम लोग बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं सारे इंग्रेडिएंट्स एक बार कुकिंग होने के बाद। इसमें डालेंगे थोड़ा सेसमी ऑयल, विदाउट सेसमी ऑयल कोरियन फूड इज सो इनकम्प्लीट। डालेंगे अपना चिकन थाई पीसेस, लेंगे चिकन विंग्स, मेरे को क्यों ऐसा लग रहा है कि पैन छोटा पड़ रहा है, पड़ गया है ना। अब इसको मैरिनेट करेंगे अच्छे से। अच्छा इसमें कुछ कुछ और इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, अनियन, कैप्सिकम एंड हम डालेंगे कैरेट, इसमें डालेंगे आलू। अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे। अरे मेरा टेबल फिर से गंदा हो गया। वेल मेस की चिंता मत करो, किचन वापस सफा हो जाएगा। पहले डॉक्टरी दाम को हम कुकिंग पे चढ़ा देते हैं, ये कुक होगा तब तक मैं सारी चीज तैयार कर लूंगी। सिंपल फूडी सिंपल क्लीनर, प्रॉब्लम नहीं होता। जब तक डॉक्टरी दाम बन रहा है हम थोड़ा सा स्टिकी राइस बना लेते हैं और उदोन नूडल्स बना लेते हैं, ये साथ खाएंगे स्टीम राइस और वो। यम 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 यम, टेस्टी टेस्टी टेस्टी, अब तो खाना ही खाना है। ये इतना दिन से मेरे को सिर्फ कच्चा गाजर, कच्चा शिमला मिर्च, कैबेज, कैप्सिकम, लेटूस एक ला रहे थे, कल के बाद सब कुछ खाना, अब तो खाना ही खाना है। वाओ, एक बार इसको हम लोग थोड़ा सा स्टर कर लेते हैं। बिट्टू भैया इज हेल्पिंग मी विद दिस डिफिकल्ट काम, मेरे को देखे इजी कुछ कर लिया। बड़ा बड़ा ग्रीन चिलीज होता ना तो मजा आता है, चिकन जरा काट के डालना चाहिए, बट थाई पीसेस है वो जल्दी कुक हो जाता है, हो गया था। सिर्फ विंग्स को कुक होने में टाइम लगता है और लेग पीस होता तो और टाइम लगता है। सो ना ये थोड़ा देर कुक हो गया था तो अभी मैंने इसमें और थोड़ा पानी डाल दिया। तो अगर आपको मेरा दिल्ली फूड सीरीज का याद होगा भूसान में, जहाँ मैं वरुण के लिए डॉक्टरी दाम ऑर्डर की थी, तो वहाँ पर वो थोड़ा सा स्टू था, तो बिकॉज इट्स कोरियन चिकन स्टू, तो यहाँ पर मैंने इसमें पानी डाल दिया है। जितना पकना था पक गया, भी इसको पानी दे के और खुलाएंगे हम लोग, फिर इसमें प्रॉन डालना, स्प्रिंग अनियन डालना एंड ऑल। अभी आलू और गाजर को भी टाइम लगेगा कुक होने में, इसको भी हम ढाल देते हैं, फिर इसमें राइस नूडल्स जो भी डालना वो टॉप करके खाएंगे। A few moments later. So I think it's kind of cooked. So let me check. अगर आलू पक गया होगा तो ये डॉक्टरी दाम रेडी है। कुछ तो हुआ है। हुआ तो है। हाँ। बोलिए कुछ तो हुआ है। मस्ती नहीं। हाँ, it's spicy, it's sweet, it's good, it's good. But कुछ कमी है। हाँ, नमक का कमी। चुटकी भर नमक का कमी है, चुटकी भर, एक चुटकी नमक इस डॉक्टरी दाम में डाल दो सिंपल बाबू। एक चुटकी नमक इस डॉक्टरी दाम में डाल दो सिंपल बाबू। ऐसे कर करके 5 चुटकी हो गई। कुछ भी, मेरा कुक हो चुका है, प्रॉन डाल देते क्योंकि प्रॉन में हार्डली टेक 2 to 3 minutes टू कुक। ये मैंने थोड़ा अपना वर्जन बना लिया, चिकन कम प्रॉन डॉक्टरी दाम, तो थोड़ा कुक करने देते हैं। प्रॉन थोड़ा सा कुक हो जाएगा, उसके बाद मैं इस पे स्प्रिंग अनियन डाल दूंगी, ऊपर से थोड़ा सा सेसमी ऑयल, सेसमी सीड्स एंड दैट्स ऑल। वी आर डन कुकिंग एंड देन वी शुड हेड टुवर्ड्स ईटिंग। सो मेरा डॉक्टरी दाम रेडी है, स्टिकी राइस रेडी है, उदोन नूडल्स रेडी हो रहे हैं, मैं टेबल सेट कर लेती हूँ। तब तक आज बहुत दिन बाद मैं कुक बांग कर रही हूँ, वो भी मैं किचन में कर रही हूँ।
इससे पहले हमेशा टेरेस पे करते थे. आई डोंट नो हाउ इट्स गोइंग टू बी फ्रेम, कैसा होगा खाना, कैसा दिखेगा, बट इट्स गोइंग टू बी एक्साइटिंग. Finally, I am set with my kukbang table. Now I will relish this garma garam steamy my kind of food, Korean chicken stew. Now let's see how this looks. Ready for the steam? 1, 2, 3, let's go. Whoa, this is so good. Iska khushbu is so good. I love the smell. I love it. I can't resist. इसके साथ आई हैव टेकन सम उदोन नूडल्स. उदोन नूडल्स एकदम स्टिकी स्टिकी हो गया है. मेरे को आई थिंक इसमें कुछ डालना चाहिए था, लाइक सेसेमी ऑयल और समथिंग. एंड वी हैव गॉट सम स्टिकी राइस. स्टिकी राइस तो फॉर श्योर इट हैज टू बी स्टिकी. एंड माई वॉर्म यू बाउल. लेट्स डिग इन. लेट मी जस्ट टेक सम चिकन. एंड वाओ, लुक एट द प्रॉन पीसेस, द स्प्रिंग अनियन, द कैरेट, चिकन, द स्टू. This is so good. Let's dig in. Let me try the soup first. Wow, काफी flavorful, colorful दिख रहा है. उसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, बहुत अच्छी. Love this. I love chicken stew, Korean chicken stew. I love this curry. This one particular dish is too good. I'll try it with the noodles first. I'll place the noodles in gravy mein, is gravy mein. Usme dalte hi ekdam theek ho gaya. Slurpee, slurpee. Let's try. Look at the strains of noodles, look so good. आप देखो गोचू गारू का जो फ्लेक्स है कितना ब्यूटिफुली इस पर चिपका हुआ है. Cheers to today's kukbang in my new kitchen. Oh my god. This is really good, spicy. The noodles are chewy. The stock, the stew is very, you know, flavorful. Well, it's a good punch. It's a little tangy because of the vinegar we have added. It's basically a sweet, spicy stew with good chicken and veggies and prawn stocky flavor. This is going really well. So let me take a bite with the prawn. Wow. This is tasting so good with the noodles. Udon noodles are actually very nice. It's very chewy. Like slurpy chewy, not बहुत doughy. जैसे noodles normally noodles का होता है doughy होता है ना, sticky होता है. It is sticky here, but जैसे आप इसमें डाल रहे हो तो एकदम अलग से separate हो जा रहा है. And it's quite good, like very nice. बहुत दिन बाद noodles खा रही हूँ मैं, बहुत दिन बाद. Let's try the chicken now. We'll try the wings. Wow, ये विंग्स जो है स्किन के साथ है और आप देखो इतना, दिस इज सो वेल कुक्ड, सो इजिली इट गॉट डीबोन्ड. आई लव स्किन चिकन. माय गॉड, दिस इज सो गुड. कैसे बताऊँ इसका टेस्ट. एक तो इतना सॉफ्ट हो चुका है, इतना अच्छे से कुक हो चुका है, प्लस स्किन चिकन है तो और ज्यादा इसका जायका अच्छा लग रहा है. प्लस इसके अंदर फ्लेवर्स इतने अच्छे, इट्स सो स्टॉकी, इट्स फ्लेवरफुल से भी ज्यादा, इट्स वेरी स्टॉकी. The thigh piece of the chicken, which is like yum. ये बहुत soft होता है और बहुत juicy होता है ये वाला thigh piece. Breast piece जैसे बहुत chewy होता है, but this is good. Let's try. It's so good. So flavorful. Let me take a good bite with the noodles and the chicken. Le paungi pura muh mein. Let's try. How can I not eat aloo? I love aloo. Oh my god. I'm really crying. It's creamy. Aloo ka khud ka apna ek mithas hai.
प्लस इस स्टू का स्पाइसी एंड स्वीट टेस्ट, प्रॉन भी मोस्ट इम्पोर्टेंटली थोड़ा सा मीठा है, सबके फ्लेवर्स जो आपके मुंह में इन्फ्यूज हो रहा है ना, इट्स फीलिंग लाइक हेवन, इट्स सुपर डिलीशियस, इट्स लाइक हेवनली डिलीशियस. आई लव दिस. आलू उसमें मिल गया बोल के ना, इट्स टू क्रीमी हो गया. अ पीस ऑफ प्रॉन, अनियन, चिकन, नूडल्स, एवरीथिंग इन वन बाइट. राइस तो खाए नहीं, स्टिकी राइस इज द मेन. लेट्स टेक सम राइस, मिक्स इट विद द स्टू. वाओ, लुक्स यम. सो बेसिकली नूडल्स, राइस, कैरेट, स्प्रिंग अनियन, चिकन, एवरीथिंग. आई लव स्टिकी राइस. स्मॉल, टाइनी, लिटिल क्यूट, राउंड इन शेप, टेस्ट अमेजिंग. Let me take one more wings because wings बहुत ही ज़्यादा tasty लग रहा है. Let's take another wings. Wow, so beautiful, it's getting deboned. So this was all about cooking Korean chicken stew, a Kukbang video in my new kitchen. Hope you like this. If you do so, then make sure to like, share, comment and subscribe. Next, आपको एक दो तो शायद दिल्ली फूड सीरीज दिखेगी देखने को. उसके बाद 15 तारीख के बाद से I will be presenting you my first international food series. Hope you like that. And yeah, guess करना मत भूलना मैं कहाँ जा रही हूँ. And yeah, मुझे happy journey definitely बोल देना. And मैं आपको मिलूँगी एकदम fresh as fruit, fresh as vegetable की तरह after 15. तब तक के लिए आप लोग सब अपना ध्यान रखना. Bye bye, take care, good night and happy eatings.